हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम कमलेश यादव है। मैं मुमताज़ नगर ज़िला अयोध्या से हूँ। दोस्तों, मेरी खांसी करीब हम 2 3 महीने से लगभग परेशान था और ये रेनेटस का काढ़ा का बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट है। मात्र हमने 4 पुड़िया, केवल 4 पुड़िया ही पिया है इसे और 4 ही पुड़िया में मुझे ज़बरदस्त रिजल्ट मिला है। और आप लोग भी बहुत ज़्यादा खांसी से परेशान हों तो ये काढ़ा यूज़ करके ज़रूर देखिए। थैंक यू।